फ्रेंड्स आपण मानक आम चैनल टूरी लिपि स्माइल को स्वागत। आज मुझे वर्षा ऋतु में पल्ली ऋषि विषय एक सुंदर रचना। प्रथमे उपक्रम गोटे पर गोटे ऋतु ए पृथ्वी पृष्ठ को आसे एवं राजपड़ विस्तार कर चली जाए। ग्रीष्म, वर्षा, शरत, हेमंत, शीत और बसंत जनक पर जड़े आसी ए पृथ्वी पृष्ठ घटाई था बहु परिवर्तन। प्रचंड निदाघ पर धरापृष्ठ को अवतरण कर आसे वर्षा ऋतु। आषाढ़ और श्रावण 2 मास को नहीं यह ऋतुर प्राधान्य विस्तारित हुए। दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु सक्रिय हो वृष्टिपात कराई थाए। रौद्रदग्ध धरणी शीत सरस और सुंदर हो उठे। यह ऋतुर पल्लीर दृश्य जेतिकी मादक भरा सेतिकी सुखहरा। आसन जानिबा वर्षा ऋतु पल्लीर शोभा। वर्षा ऋतुर पल्लीभूमि प्रकृति राणी तार अनन्य शोभा विस्तार करे। दूर पहाड़ मेघमाଳାର अपूर्व सौंदर्य पल्ली जीवन को मधुर रोमांच भरी दिए। गाँ पुष्करिणी आबिल जल परिपूर्ण हो जाए। ग्रामर रास्ताघाट कर्दमाक्त हो जाए। एसबू असुविधा सत्वे वर्षा ऋतु पल्लीर खेतबाड़ी देखिले हृदय पूरी उठे। धरणी राणी सते जेपरी सागुआ रंगर शाढ़ी परिधान कला भली मने हुए। गाँ पुष्करिणी जलराशि गोलिया हो उठे एवं ता तीर थिबा गछपत्रर सुंदर प्रतिफलन पोखरी रे दृश्य हुए नाही। बाटरे जाउथबा बाटोईटी ठाकुठा अटकी जाए, कारण तुहाकु तुहा वर्षा माड़ी आसी जल ढाली दिए एवं पुणी वर्षा छाड़ी जाए। पल्ली निकटरे बही जाउथबा नदी रे आसी जाए घोर बन्या। बन्या जल गाँटी को भसई नबार धमक दिए। गाँ लोकंक भितरे पड़ी जाए भाड़ेनी। राति राति बंध को जगी रही कोठी फाट हैला कि गलिया पड़िला सेमाने सतर्क दृष्टि रखि थांती। एही ऋतुरे पल्लीर बाड़ी बगीचारे मालती, टगर, केतकी, जाई फूल और कदम्ब फूल फुटी आषाढ़र कासार गर्भित परिवेश को महकाई दिए। जह्नी, भेंडी, काकुड़ी, कखारू, बैगण इत्यादि नाना फल फली पल्लीर सरल जीवन को सुस्थ और सुंदर आनंद भरी दिए। वर्षा ऋतु पल्लीर दृश्य अत्यंत आत्महरा। विधातांक अपूर्व विधान सबुज घासर गालिचा उपरे नाली टुकुटुकु साधव पहुर चाली दर्शकंकर मन मुग्ध करे। नाना पूजा पार्वण ओषाव्रत वर्षा ऋतु पल्ली जीवन को मुग्ध चकित कराए। महाप्रभु श्री श्री जगन्नाथंक रथयात्रा वर्षा ऋतुर एक सर्वश्रेष्ठ आकर्षण। आसन जानिबा उपकार और अपकार विषय। वर्षा ऋतु सुखिला नदी, पुष्करिणी, गाड़िया आदि जलपूर्ण हो जाए। कृषक आनंद मनरे चाष काम कले मध्य कृषि क्षेत्र में मजूरी लगी दिन रोजगार रे बंचुथिबा श्रमिकटीर निरन्न अवस्था दृश्यमान होता है। पल्लीर वृद्धा और अमानिया शिशु माने एही ऋतु ज्वर, ठंडा, सर्दी आदि रोग पीड़ित होइथांती। आसन जानिबा शेष कथा विषय। वर्षा ऋतु पल्लीर दृश्य वास्तविक विभिन्न दृष्टि अनुभव और उपयोग्य। दुख, सुख, आवेग और संवेदनशीलता भरा यह ऋतुर पल्ली जीवन मंगलमय बोली वर्षा ऋतु को मानि नहीं थाए। नाना असुविधा सत्वे वर्षा ही मंगलदायक। कविंक कंठरे शुणिया को मिले वर्षा काल अटे मंगलकारी, पाळई परजांकु बरसी पारी। आपण मानक वीडियो किपर लगे मतामत देवे। भल लगी वीडियो गोटे लाइक करेंगे एवं जदि आम चैनल टूरी लिपि स्माइल को सब्सक्राइब करना प्लीज सब्सक्राइब करने। जय जगन्नाथ।